देखिए यहाँ पर साउंड ऑफ ई की बात करें, यानी कि ई का कितना साउंड निकलता है ना, ये चीज समझना है। तो ये जो ई है, क्लियर है, ई का कई सारा साउंड निकलता है। जैसे अभी जब आप शुरुआत में पढ़ते थे, छोटा आ के लिए ए लिखा जाता है ना, बड़ा आ के लिए भी ए और साथ में डबल ए भी लिखा जाता है ना। अगर इस केस में देखा जाए तो ई से तो ए बनता है आपका, ई से पहला साउंड क्या बनता है आपका, ए बनता है, ये ए बनता है। लेकिन केवल ए ही नहीं बनता है, और कई साउंड बनते हैं। जैसे आपका ई से ए बनता है, ए भी बनता है, ई का साउंड एक ए भी निकलता है, क्लियर है। और एक साउंड इसका जो है छोटी ई तो होता ही है ना, लेकिन इसके साथ में इसका साउंड बड़ी ई भी होता है, इतना साउंड होता है। कैसे, जैसे देखो, अगर बात किया जाए यहाँ पर ई का साउंड, सबसे पहले ई से बात किया जाए, या कुछ भी आप कोई भी ले लो, जैसे ई ले लो, है ना, तो ये जनरली नेम के केस में होता है। कहाँ पर होता है, नेम के केस में होता है ना। जैसे आपको लिखना है केशव, आपको क्या लिखना है, केशव, तो बताइए का की इंग्लिश हो गया के, का पर कौन सी मात्रा है, ए की मात्रा है, तो ए की मात्रा की इंग्लिश हो गई ई, ए की मात्रा की इंग्लिश हो गई ई। और यहाँ सा है, सलजम वाला सा, इसकी इंग्लिश होती है एस एच ए, और वा की इंग्लिश होती है वी, आखिर में ए लिखा नहीं जाएगा, या डब्ल्यू भी होता है। इतना समझे, बोलो। लेकिन अब जैसे बात किया जाए, ये तो नेम के केस में हो गया। दूसरा, अगर इंग्लिश में बात करें, जैसे एम ई एन, इसको मैन नहीं बोलेंगे, इसको बोलेंगे मैन, है ना, मैन, ये बोला जाएगा, ठीक है। इसी तरह एल ई, आप फोकस करो, एल ई जी, इसको बोलेंगे लेग, है ना, लैग नहीं बोला जाता, लेग बोलो, ठीक है। अब इन सब में, या सबसे अच्छा एग्जांपल टी ई एन, इसको आप क्या बोलते आए, टेन, तो टा पर ई का मात्रा और ना, ये हो गया आपका 10, समझे इतना। अब ए का साउंड ऐसे भी निकलता है, क्लियर है, लेकिन ज्यादा केस में ए ही निकलता है, याद रखना, ई का साउंड ज्यादा क्या निकलता है, ए ही निकलता है। अभी ए की बात में करते हैं। अब जैसे देखो ई, बड़ी ई, इसमें एक तो ये होते हैं अकेले ही, मतलब जब ई अकेले रहे तब अकेले भी ई का साउंड देता है। अब ये क्या बात हुआ, जैसे देखिए एस एच ई, तो देखिए एस एच से ऐसे रीडिंग किया जाता है, एस एच से बनता है सा, और यहां पर ई, अब ई का मतलब ए नहीं होगा, यहाँ ई का मतलब बड़ी ई की मात्रा होगी, सी, क्लियर है। इसी तरह मैं कह दूं एम ई, एम ई, तो क्या हो जाएगा आपका, मी हो जाएगा, क्लियर है। इसी तरह बात किया जाए एच ई, तो अब हे नहीं होगा, ही होगा, है ना, हे नहीं बल्कि ही होगा। इसी तरह बात किया जाए वी, डब्ल्यू ई, तो क्या होगा ये वी, वे नहीं होगा। पहला समझ में आया, यानी कि खुद ई जो है, ये देखिए ई जो है बड़ी ई का साउंड दे रहा है ना। अब क्या होता है, अब इसको हटाते हैं इन दोनों को, पहले दो पर फोकस करें। डबल ई जब मिलता है ना, यानी कि जब ई अकेला है तब भी ई का साउंड दे रहा है ना, और जब ई जो है डबल टाइम मिलता है, इस तरह से डबल ई, अब भी ये जो है ई का साउंड देता है, अभी भी ये ई का साउंड देता है ना। जैसे बात किया जाए मीट, एम डबल ई टी,
मीट, मीट मीन्स मिलना, तो एम से हो गया माँ, और यहाँ डबल ई का मतलब ई से निकल रहा है, तो माँ पर बड़ी का मात्रा, और टी से होता है टा, तो क्या हो जाएगा मीट, है ना। मीट मीन्स मिलना, मीट मीन्स क्या हो जाएगा मिलना। इसी तरह देखो डब्ल्यू डबल ई पी, इसको आप क्या बोलते हैं वीप, डब्ल्यू से हो गया वा डबल ई से बन रहा है बड़ी की मात्रा, और पी से वीप, है ना। इसी तरह आपका सीट देख लो, एस एच डबल ई टी, ये आपका बन जाता है सीट, सीट, क्लियर है, ये हो गया। अब ये तो ठीक है, यहां से कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहां पर एक केस और बनता है, और वो क्या है कि जब ई के साथ ए मिलता है, हेलो, जब ई के साथ ए मिलता है तब इन दोनों का साउंड निकलता है ई, ये साउंड निकलता है ई। जब ई के साथ क्या मिलता है ए मिलता है तब इन दोनों का साउंड निकलता है ई निकलता है। जैसे देखो टी ई ए, तो देखिए टी से हो गया टा, ई ए मिलकर बड़ी का साउंड निकाल रहा है, तो टा पर बड़ी का मात्रा, ये क्या हो गया टी हो गया, क्लियर है। इसी तरह मैं बात करूं सीट, एस ई ए टी, देखो दोनों सीट में इसे सीट सीट, है ना, और यहाँ सीट, ये सीट बैठने वाली है ना, सीट पर जो बैठने, और ये उस जो सीट बिछाई जाती है ना सर, जो बैन में रहती हाँ चद्दर टाइप रहती है, क्लियर है, वो सीट है। और इस सीट का मतलब हाँ एक तरह से जगह लेना, बैठना, और एक होता है सीट, वो सीट का मतलब बैठना, सब में अंतर है ना। अच्छा, और एक और होता है सीट, सीट क्या करोगे बहुत है, चलो अभी इसे क्या बोलेंगे सीट, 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 है ना। नेक्स्ट बात किया जाए जैसे एच ई ए पी, तो एस से हो गया हा, ई ए से हो गया बड़ी का मात्रा, और पी से हो गया पा, ये क्या हो गया हीप हो गया, क्या हो गया हीप। बाकी हैं तो बहुत, लेकिन अभी पहले इतने पर कमांड बनो। इधर देखिए ई का 3 साउंड, अभी हम दो ही साउंड की चलो बात करेंगे आज। एक तो हो गया ए, है ना, ये जनरली नेम के लिए, और ए का मात्रा ये होता है, ये तो सबको पता ही होगा। जैसे देखो नेम के लिए केसो, तो के ई एस एच ए वी, यहाँ इंग्लिश में लेग, एल से हो गया ला, ई से हो गया ए का मात्रा, और जी से गा, लेग मेन, है ना 10। इसी तरह बीमेन होता है, ये देखो बीमेन, बीमेन, यहाँ भी वही चीज, यहाँ डब्ल्यू ओ मिलकर वी बन रहा है ना। अच्छा, यहाँ डबल ई जब मिलेगा तब ई का साउंड, जब केवल अकेला ई रहेगा तब भी वो ई का साउंड देता है, बड़े ई वाला, और जब ई ए मिलता है तब भी बड़े ई का साउंड देता है। जैसे देखो ई एस एच ई सी, एम ई मी, एच ई ही, डब्ल्यू ई वी, है ना। अब यहाँ ई ए मिलकर ई बड़ी का साउंड, टी ई ए टी, एस ई ए टी सीट, है ना, एच ई ए पी हीप, लेकिन यहाँ डबल ई मिलकर ई का साउंड, जैसे एम डबल ई टी मीट, डब्ल्यू डबल ई पी वीप, एस एच डबल ई टी सीट, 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 इसे बोलेंगे सीट और इसे सीट, दोनों में अंतर है ना। अभी क्लियर है, इसे लिख लो, पहले इसे लिखिए फिर आगे बताते हैं।